अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आपको समस्या कितने भी दिनों से हो, कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, कि आपको नज़ला हो रहा है, जुकाम हो रहा है, खांसी हो रही है और आपके बाल जो हैं सफेद हो रहे हैं नज़ला जुकाम की वजह से उम्र से पहले ही, तो दोस्तों उसके लिए ये नुस्खा बहुत ही जबरदस्त है। अगर आपके बाल बिल्कुल सफेद हो गए हैं उम्र से पहले या हो रहे हैं तो दोस्तों होते हुए रुक जाएंगे और जो बाल जो कम उम्र में सफेद हो गए वो भी काले हो जाएंगे। दोस्तों समझ लीजिए उसका क्या है, समझ लीजिए। आपको लेना है सबसे पहले उस्तु खुद्दूस 150 ग्राम, फिर आपको लेना है अफ्तीमून विलायती, ये आपको लेना है 100 ग्राम, और ये अफ्तीमून खालिस है यहाँ की, ये आपको 50 ग्राम लेनी है, और ये बिस्फाइज ये आपको 150 ग्राम लेना है, और दोस्तों यह है गुले सुर्ख, ये आपको 100 ग्राम लेना है, और यह है आंवला मुनक्का, ये आपको 100 ग्राम लेना है, और यह बहेड़ा ये आपको 100 ग्राम लेना है, और यह हलेला सियाह ये भी आपको 100 ग्राम लेना है, और यह हलेला जर्द ये भी आपको 100 ग्राम लेना है, और यह मवेज ये आपको 200 ग्राम लेनी है। दोस्तों यह सना मक्की ये आपको 100 ग्राम लेना है। दोस्तों इन सब दवाओं को कूट पीस छान कर बारीक पाउडर बना लेना है, इसको छोड़कर इसके जो है मवेश के बीज निकालकर जो है इसको पानी में हल्के से पकाना, हल्की आंच पर जब पक जाए तो इसको बारीक पीस लेना है, और पीसने के बाद जो है इसको दोस्तों और 3 गुना शहद लेकर जो इन सब दवाओं से शहद के अंदर इसको मिला देना है, और दोस्तों जब ये शहद का क़िवाम तैयार हो जाए तो इन सब दवाओं को जो उसके अंदर अच्छी तरह से मिला देना है। दोस्तों इसको माजून को तैयार करने के बाद जो शीशे के मर्तेबान के अंदर रख देना है। दोस्तों इसको सुबह शाम खाली पेट जो है गर्म पानी के साथ जो है 10-10 ग्राम इस्तेमाल करनी है। इसको इस्तेमाल करने के बाद जो है आपके पेट में जो हल्का हल्का कब्ज रहता है वो भी खत्म हो जाएगा। दोस्तों आपके बाल झड़ रहे हैं या नज़ला जुकाम हो रहा है, बहुत दिनों से नाक बंद है और गले में खरखर की आवाज़ आती है, खराश पैदा हो गई है, और जो है आपका जायका बिल्कुल खराब हो चुका है नज़ला जुकाम की वजह से, और आपके बाल जो है वक्त से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो वो भी काले हो जाएंगे इसके इस्तेमाल करने के बाद। दोस्तों एक बात समझ लीजिए, इस नुस्खे को लगातार 40 दिन इस्तेमाल नहीं करें, 20 दिन इस्तेमाल करें, 2 दिन का वक्फा कर दें, फिर 10 दिन इस्तेमाल करें, 1 दिन का वक्फा कर दें। इस ढंग से इस्तेमाल करना है नुस्खा। दोस्तों अगर मेरी बताई हुई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके मुझे बताएं, और अगर आपको नुस्खा मंगाना है तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।